माय चैनल। कैसे हैं आप? आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे गाइस। तो मैं फिर आ गई हूँ वॉश बेसिन के पास बिकॉज मुझे करना है नोज क्लीन और इस वीडियो के लिए बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही है, तो मैंने सोचा कि आज मैं कंप्लीट कर देती हूँ। तो मैं जा रही हूँ नोज को क्लीन करने, वॉश बेसिन के पास खड़ी हूँ। तो मेरी वीडियो आप लोग बहुत पसंद करें, उसके लिए थैंक यू सो मच। और ये जो आपकी रिक्वेस्ट आई है मैं आज पूरा करने जा रही हूँ। आई होप आपकी ये वीडियो आपको अच्छी लगे। तो चलिए ज़्यादा बात नहीं करूँगी, पहले मैं वीडियो को स्टार्ट कर देती हूँ। नोज क्लीन करूँगी, उसके बाद नोज सिंजिंग करूँगी। तो पहले नोज क्लीन करना पड़ेगा, उसके बाद सिंजिंग करके दिखाऊंगी। तो चलिए मैं अभी वॉश बेसिन के पास खड़ी हूँ और कैमरे को सेट कर लेती हूँ, फिर करके नोज क्लीन दिखाती हूँ। तो ऐसे मेरे साथ बने रहिए। पहले नोज क्लीन करके दिखाती हूँ। वैसे तो मैं नहाते समय नोज क्लीन कर लेती हूँ, बट आपकी रिक्वेस्ट आई है तो मैं अभी करके दिखा रही हूँ। तो गाइज आपने देखा नोज तो मैंने आपको क्लीन करके दिखा दिया, और अब मैं जा रही हूँ सिंजिंग करने। और वीडियो आप लोग फुल वॉच कीजिएगा और इन्जॉय कीजिएगा। कैसी लगी वीडियो, जिसकी रिक्वेस्ट है उसको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो ऐसे मेरे साथ बने रहिए। अब मैं जा रही हूँ सिंजिंग करने, तो चलिए सिंजिंग करके दिखाती हूँ। वेलकम बैक। तो मैं आ गई हूँ और जा रही हूँ सिंजिंग करने, और नोज क्लीन करके आपको दिखा दिया है। और ये पार्ट 2 है। इससे पहले मैंने जो वीडियो डाली थी वो आप लोगों ने काफ़ी ज़्यादा पसंद कर थी। उसके बाद आप लोगों की रिक्वेस्ट आ रही थी कि आप इसको मतलब दोबारा करके दिखाइए, आप वॉश बेसिन में क्लीन करके दिखाइए। तो इसलिए मैं इसका सेकंड पार्ट बना रही हूँ। तो चलिए ज़्यादा बात नहीं करूँगी, वीडियो को स्टार्ट करूँगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिए और मेरी वीडियो को ऐसे ही पसंद करते रहिए और अच्छे अच्छे रिक्वेस्ट देते रहिए कि जिससे मैं पूरा कर सकूँ। तो अब ज़्यादा बात नहीं करूँगी, फाइनली अब मैं वीडियो को स्टार्ट करती हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पे 2 ग्रास की पत्तियां ले रखी हैं और मैं इसको जा रही हूँ सिंजिंग करने इसके साथ। तो चलिए देखते हैं सिंजिंग आती है नहीं आती है। और इसके साथ मैंने एक हैंकी ले रखा है हेल्प के लिए। तो चलिए स्टार्ट करती हूँ। कोशिश कर रही हूँ बट सिंजिंग नहीं हो रही है। फिर अगेन एक बार ट्राई करती हूँ। फाइनली चीख तो आई मुझे।
माय गॉड, आज तो मुझे सिंजिंग हो रही है। चलिए, आप लोगों की बहुत रिक्वेस्ट आती है कि सिंजिंग करिए, तो चलिए आज मुझे सिंजिंग हो रही है, एक बार और ट्राई करती हूँ। माय गॉड, आज तो चलिए करने में भी अच्छा लग रहा है, क्योंकि सिंजिंग हो रही है मुझे, तो एक बार और ट्राई कर लेती हूँ। आह, चलिए आज के लिए इतना ही। आई होप जो आपकी रिक्वेस्ट थी मैंने पूरी करी होगी। कर तो दी अपनी तरफ से, पूरी कोशिश करिए कि अच्छे से करूं। बाकी आप जरूर कमेंट करके बताइएगा, और प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करके जाइएगा, क्योंकि आपके लाइक से मुझे बहुत मोटिवेशन मिलती है, और अच्छी अच्छी वीडियो बनाने के लिए मैं तो मन भी होता है। तो प्लीज़ लाइक करिएगा, और वीडियो अच्छी लगी तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, और ऐसे ही मेरे को प्यार देते रहेगी, मैं अच्छी अच्छी वीडियो आपके सामने लाती रहूँ। तो प्लीज़ गाइज सपोर्ट मी, और आज के लिए इतना ही। फिर मिलती हूँ नई रिक्वेस्ट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।